दोस्तों, यह लड़का अपने घर में अकेला रहता था और उसका साथी और दोस्त सिर्फ उसका फ्रिज था और वह इतना ज्यादा पुराना हो चुका था कि उसका दरवाजा ठीक से बंद नहीं होता था और जैसे ही लड़का उसके दरवाजे को जोर से बंद करने की कोशिश करता है तो उसका हैंडल ही टूट जाता है। लड़का हैंडल को उठाता है और एक फ्रिज की किताब लेकर बाहर चला जाता है और फ्रिज यह सोचता है कि लड़का एक नया फ्रिज लेने गया है और मुझे बाहर निकाल देगा, इसलिए फ्रिज पहले ही घर छोड़कर चला जाता है। रास्ते में नए फ्रिज देखकर उसका मजाक उड़ाते हैं। फिर जब लड़का घर आता है तो उसका फ्रिज वहां नहीं होता और वह लड़का उस फ्रिज को ढूंढने लगता है। रास्ते में लड़का नए फ्रिज से पूछता है लेकिन वह नहीं बताते, लेकिन छोटा फ्रिज उसे इशारा कर देता है। आगे क्या हुआ वह देखने से पहले हे भोलेनाथ, ये वीडियो को जो कोई भी लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें उसका घर पैसों से भर देना और जो ना करें उसका भी। और आपके फोन में कितने % बैटरी है कमेंट में जरूर बताना। फिर वह लड़के को मिल जाता है और लड़का फ्रिज से घर से जाने का कारण पूछता है तो फ्रिज कहता है तुम एक नया फ्रिज लेने गए थे इसलिए मैं घर छोड़कर आ गया। फिर लड़का कहता है मैं फ्रिज नहीं हैंडल लेने गया था। फिर लड़का फ्रिज में हैंडल लगा देता